मुझे भी चलना है तेरे साथ। कहाँ? मुझे लेके चल, मेरा मन नहीं मैं नहीं लगता। जा रहा कहीं पे भी। मैं भी चलूंगा साथ में। मेरे पीछे मत आ, मैं कहीं पे भी नहीं जा रहा हूँ, समझ में नहीं आ रहा कहीं जाऊँ। मैं पापा को सब बता दूंगा कि आप वैलेंटाइन के लिए जा रहे हो, मुझे भी जाना है। चुपचाप घर का ध्यान रख, बहुत जीवन जा जाता अपने बाप की। अबे समझ में नहीं आ रहा कि तेरे को चुपचाप बोला घर में बैठ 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 बैठ। आप एकदम मरा ही जा रहे क्या? हाँ, चुपचाप घर के अंदर नहीं बैठ सकता तू? प्रिया आ रही है वहाँ पे, मैं भी चलूंगा। अरे कोई नहीं यार, सीरियस सीरियस तेरे को कितनी बार बोलूं? अकेले के लिए जा रहे हो, अकेले में चलेगा, हम लोग को नहीं मिलेगा। फिर आगे साले मर के मैं भी जाऊंगा, बस मैं नहीं जानता। चुपचाप बैठ कर के अंदर।